बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल और आप देख रहे हैं अर्शिया कुकिंग। जी तो मेरे प्यारे प्यारे से व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार, बड़ी ही डिलीशियस रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ। और ये रेसिपी मैंने कैसे तैयार की है, रात के बचे हुए चावलों के साथ आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़े की बिरयानी। और अगर आप भी चाहते हैं कि रात के बचे हुए चावल आप वेस्ट ना करें तो वीडियो में मेरे साथ रहिएगा। वीडियो को आपने एंड तक देखना है और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर भी करिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ मेरे पास चावल हैं। रात को मैंने चावल बनाए थे, काफ़ी ज़्यादा चावल बच गए हैं। तो मैंने सोचा इन्हें फ्रेश इस तरीके से किया जाए कि ये मिनटों में खाए जाएँ और मज़ेदार भी बहुत ज़्यादा बने। तो अब इसे, ये बिल्कुल कुकड हैं चावल, बिल्कुल 100% तक पके हुए हैं। और अब हम इसे फ्रेश इस तरीके से करेंगे कि आप बम्बई सिंधी बिरयानी खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। तो यहाँ मेरे पास एक बड़ा सा पैन मैंने ले लिया है। उसमें घी मैंने ऐड कर दिया है गोश्त के हिसाब से। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे बड़ा सा प्याज। मैंने रफली सा कटिंग करके उसके लच्छे मैंने बिल्कुल अलग कर लिए ताकि ये जल्दी से फ्राई हो जाए। अब इसे गोल्डन सा, सुनहरा सा कलर देना है। जैसे आम तौर पे हम बिरयानी बनाते हैं ना, तो प्याज को थोड़ा सा हम ब्राउन कर लेते हैं, गोल्डन सा सुनहरा सा कलर दे लेते हैं। तो ये देखें, माशाल्लाह प्याज हमारी बिल्कुल गोल्डन हो चुकी है। अब थोड़ी सी प्याज इसमें हम सेपरेट कर लेंगे और बाकी की प्याज इसमें बर्तन में ही रहने देंगे। ठीक है। अब इसमें हमने ऐड कर देना है टमाटर। टमाटर हैं 2 मेरे पास और 3 अदद मेरे पास हरी मिर्चें हैं। अब साथ ही साथ हमने टमाटर को पकाते जाना है। ठीक है, इसे गला लेना है अच्छे तरीके से और साथ ही साथ दूसरे इंग्रेडिएंट हमने इसमें ऐड कर देने हैं। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं लहसुन और अदरक का पानी, जो कि आम तौर पे मैं बिरयानी में लाजमी इस्तेमाल करती हूँ। पुलाव में भी इसका इस्तेमाल होता है फ्लेवर के लिए। और ये है मेरे पास गरम मसाला है, मिक्स गरम मसाला। इसमें मैंने ऐड कर दिया साबुत गरम मसाला। 1 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च और टेस्ट के हिसाब से इसमें हमने नमक ऐड कर देना है। और साथ ही साथ हमने टमाटर को पकाते जाना है। तो टमाटर हमारे तकरीबन गल चुके हैं। ठीक है, टमाटर भी हमारे ये देखिए अच्छे तरीके से गल चुके हैं। अब इसमें हमने ऐड कर देना है चिकन। ऐड कर देंगे 1 kg, 1 किलो मेरे पास है चिकन, 1000 ग्राम चिकन है मेरे पास हड्डी वाला। ठीक है। अब इसे हमने अच्छे तरीके से सबसे पहले चिकन को पका लेना है। 100% तक हमने इसे कुक करना है। ठीक है। चिकन हमारा बिल्कुल गला होना चाहिए, पका होना चाहिए, क्योंकि चावल हमारे ऑलरेडी कुकड हैं। इसलिए चिकन को अच्छे तरीके से हमने पका लेना है, अच्छे से गला लेना है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी ताकि ये अच्छे तरीके से पक जाए, गल जाए। इसे मीडियम फ्लेम पे तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए रख देंगे ताकि गोश्त अच्छे तरीके से पक जाए। तो फ्रेंड्स, ये जो बिरयानी है ना, बहुत ही मज़े की बनती है। और सबसे मज़े की बात तो ये है कि फ्रेंड्स, जो खाना है वो वेस्ट नहीं होता और खाने को वेस्ट भी नहीं करना चाहिए। ठीक है। तो अब 10 मिनट के लिए हमने इसे रख देना है। तो माशाल्लाह 10 मिनट हो चुके हैं, 10 से 12 मिनट हो चुके हैं मीडियम फ्लेम पे मुझे गोश्त को रखे हुए। तो चिकन जो है हमारा बिल्कुल पक चुका है माशाल्लाह। ये देखें, ऑयल भी बिल्कुल सेपरेट हो रहा है। तो सबसे लास्ट में जब गोश्त पक जाए, सबसे लास्ट में इसमें तकरीबन 1 कप के करीब दही डाल देंगे। चटखारेदार मज़ेदार सा कौरमा हमारा तैयार हो जाएगा बिरयानी के लिए। अब इसमें मैं ज़ीरे का पाउडर ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून। ठीक है, सबसे लास्ट में बेहतरीन सी खुशबू के लिए। तो अब ये जो काम है ये हमारा बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है। ठीक है, जो बिरयानी के लिए हमने कौरमा तैयार करना था वो हमारा बिल्कुल डन हो चुका है, बिल्कुल पक चुका है। अब 2 से 3 मिनट के लिए दही के अंदर इसे हमने पका लेना है। तो फ्रेंड्स, माशाल्लाह जो बिरयानी के लिए कौरमा हमने तैयार करना था बिल्कुल डन हो चुका है, पक चुका है। ठीक है। तो जब हमने इसकी लेयर चावलों के ऊपर लगानी है तो हल्की सी, इतनी सी नमी होनी चाहिए, इतना सा हल्का सा ग्रेवी होनी चाहिए कौरमे में। ठीक है। तो अब जो चावल हैं इसके ऊपर हमने सारी लेयर इसकी चावलों की लगा देनी है। तो ये ढेले जो आपको चावलों के नज़र आ रहे हैं ना, ये मैंने चावल रात के रखे हुए थे, इसलिए इस तरह है। जब हम इसे दम लगाएंगे तो ज़बरदस्त हो जाएंगे, फ्रेश हो जाएंगे, बिल्कुल आपको पता भी नहीं चलेगा कि हमने रात के चावलों से बिरयानी तैयार करी है। अब थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर ऐड कर देना है खूबसूरती के लिए। उसके बाद मेरे पास है नींबू के स्लाइसिस, ये इसके ऊपर हमने रख देने हैं। इससे भी बड़ा ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। ठीक है, जैसे बिरयानी हम बनाते हैं ना आमतौर पे, तो उसी तरीके से हमें सारा प्रोसेस करना है। ठीक है। अब ये है मेरे पास खुश्क पुदीना है, मैंने खुश्क करके रखती हूँ पुदीना। के खानों में अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि घर में फ्रेश नहीं होता, तो खुश्क जो पुदीना है वो इस्तेमाल कर लिया जाता है। लेकिन अगर आपके पास फ्रेश पुदीना है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं।
अब सबसे लास्ट में इसमें जो फ्राई किए हुए प्याज मैंने ऐड कर दिए हैं और इसका मैंने 10 मिनट के लिए दम लगा देना है। बिल्कुल लो हीट पे इसे हम रख देंगे। तो फ्रेंड्स माशाल्लाह 10 मिनट के बाद ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चावल हमारे बिरयानी तैयार हो चुकी है। ये देखें बिल्कुल अलग अलग है, बिल्कुल जूसी और ज़बरदस्त तैयार हुए हैं चावल हमारे। ये नहीं है कि चावल हमारे पहले से पके हुए थे तो गल गए ज़्यादा, ये देखें बिल्कुल भी गले नहीं है। चावल हमारे बिल्कुल अलग अलग हैं और बिरयानी हमारी इतनी ज़बरदस्त और मज़ेदार तैयार हुई है कि बम्बई बिरयानी, सिंधी बिरयानी को आप भूल जाएंगे। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि चावल आपके बच जाते हैं तो इस तरीके से उन्हें फ्रेश करके दोबारा से आप खाएं, इस्तेमाल कर अपनी फैमिली के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह कोई भी नहीं गेस कर सकेगा कि ये बिरयानी आपने रात के चावलों से तैयार की है कि बिल्कुल फ्रेश बनाई है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कर दीजिएगा। रेसिपी पसंद आ रही है तो आप एक प्यारा सा कमेंट मुझे कर दीजिएगा और अपनी राय का ज़रूर इजहार किया करें, बताया करें। चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ दिए गए बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ दोबारा फिर हाज़िर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।